नमस्कार दोस्तों, फार्मिंग गुरुजी यूट्यूब चैनल में आइए आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमने एक वोटिंग कराई थी कम्युनिटी टैब में कि मैं एक होम्योपैथी की दवा का भी प्रयोग करता हूं जो बड़ी कारगर है 3 बीमारियों में। बच्चेदानी का इन्फेक्शन, पशु का ठीक ढंग से बच्चा देना और जेर न गिराने की समस्या, तीनों ही चीजों में ये बड़ी कारगर यह दवा है। तो आप में से 98% लोगों ने कहा था कि हाँ वह दवा हमें जरूर बताइए। तो आज उसी दवा से आपका परिचय कराता हूं। होम्योपैथी की ये दवा है और बड़ा ही असरकारक है, बड़ा ही असर इस दवा का है। तो दोस्तों, पहला तो ये काम करती है कि बच्चेदानी में यदि इन्फेक्शन है, और बच्चेदानी में यदि इन्फेक्शन है तो पशु हीट पर नहीं आ पाता और दूध से भी नहीं चल पाता, तो उस केस में यह बड़ा ही काम करती है। इसको 5-5 ml की मात्रा में हमें पशु को पिलाना होता है। 5 ml सुबह, 5 शाम, और किसी विशेष केस में यदि डॉक्टर आपको कहे तो हो सकता है 3 टाइम भी पिलाना पड़े। तो जो दवा की डोज है वो आप जहां से इसको खरीदेंगे वहां से पूछ लेना, पता चल जाएगा आपके एरिया क्षेत्र के हिसाब से। दूसरा, पशु जब बच्चा देता है तो कई बार बच्चा उल्टा हो जाता है या पशु को ब्याने में कोई दिक्कत होती है, तो उस केस में भी है सावधानी पूर्वक बड़ा ही असरकारक, बड़ा ही काम करती है। बच्चा देने के यदि 10 दिन पहले हम इस दवा को शुरू कर देते हैं तो 99% सिक्योर हो जाते हैं कि पशु बिल्कुल आराम से बच्चा देगा, ठीक ढंग से बच्चा देगा। तो उस केस में यदि हम ब्याने से संभावित 10 दिन से पहले इसको 5-5 ml की मात्रा में पशु को पिलाना शुरू कर देते हो, 99% एक किस्म से सिक्योरिटी हो जाती है ये पशु बच्चा ठीक ढंग से देगा। और तीसरा, जो जेर न गिराने की समस्या है, पशु के बच्चा देने के बाद हम इसको 5-5 ml की मात्रा पानी में मिलाकर पिला दें और 1 घंटे में दोबारा फिर रिपीट कर दें, तो निश्चित ही पशु समय पर जेर डाल देता है, 2 घंटे के अंदर अंदर जेर डाल देता है। ऐसा इस दवा का बहुत ही अच्छा परिणाम है। अब ये काम कैसे करती है? मैं इस दवा को सालों से यूज कर रहा हूं, तो मैंने इसके बारे में पूछना चाहा कि एक ही दवा 3 चीजों में कैसे काम करती है। तो मैं डॉक्टर से मिला तो मुझे इसके बारे में बताया गया कि ये दवा, एक ग्लैंड होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड उसको बोलते हैं, और उस ग्लैंड का काम क्या है? हार्मोन का बैलेंस करना उसका काम है। और जब भी कोई हार्मोन अनबैलेंस्ड होते हैं तो या तो पशु बच्चा डाल देता है या भी नहीं होता, तो सारा हार्मोन का अनबैलेंस होना ही पशु की सेहत को, पशु के दूध देने की क्षमता को प्रभावित करता है। तो यह दवा उस ग्लैंड पर जाकर काम करती है, पिट्यूटरी ग्लैंड पर जाकर काम करती है और हार्मोन का बैलेंस करती है। और जब हार्मोन का बैलेंस हो जाता है तो निश्चित ही सारी चीजें अपने समय पर होती है। तो यह दवा वहां जाकर काम करती है। तो मुझे फिर बात समझ में आई, ये होम्योपैथी की दवा है और इस दवा का नाम है यूट्रोजन। ये गोयल होम्यो फार्मा की दवा है। इस दवा से, इस कंपनी से मेरा कोई लेना देना नहीं है, कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है कि किसी कंपनी की दवा बेचनी है। ये तो मेरे दिमाग में पहले से बात थी कि किसी को देसी दवाई यदि बनाने का समय न हो तो वह होम्योपैथी की बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। इसको देना कैसे है? इस दवा को हम पानी में डालकर भी पिला सकते हैं, रोटी के ऊपर भी डालकर पिला सकते हैं, और इसको सिरिंज में भरकर पशु की जीभ पर मार सकते हैं। तो दोस्तों, यह है। और एक चौथी बात और रह गई, पशु बच्चा गिरा देता है तो तीसरे, 5वें और 7वें महीने में यदि पशु बच्चा डालता है, बच्चा गिरा देता है, और उसका पीछे इतिहास रहा है कि उसने तीसरे, 5वें और 7वें महीने में बच्चा डाला है, 9वें महीने में यदि बच्चा डालता है तो न तो इस दवा के ऊपर कोई इसका कोई काम है और न ही कोई अंग्रेजी की दवा काम करती है। 9वें महीने का कोई इलाज नहीं है हमारे डॉक्टर्स के पास भी। तो दोस्तों, यदि ऐसा लगता है कि पीछे की हिस्ट्री है कि उसने तीसरे, 5वें, 7वें महीने में बच्चा डाला था, और संभावित अगर ऐसा लगता है कि अब की बार भी दुर्घटना हो सकती है, तो उस समय से संभावित 5 से 10 दिन पहले आप इस दवा को शुरू कर दें और एक किस्म से निश्चिंत हो जाए, पशु बच्चा नहीं गिराएगा। और एक इसका सबसे बड़ा जो काम है, कई बार ऐसा होता है कि पशु के कूदने फांदने से या कोई चोट लगने से डॉक्टर ये कहता है कि अब तो ये बच्चा गिराएगा ही, चाहे उसको ब्लीडिंग भी शुरू हो गई हो, उस समय भी आप इस दवा को दे सकते हैं दूसरी दवाओं के साथ। ये बड़ा ही असर करती है कि यह दवा बड़ा ही असर करती है। यदि बच्चे ने जगह छोड़ दी तो उसको बाहर निकाल देगी, रोकेगी नहीं। हम जो ठंडा टीका लगाते हैं वो बच्चेदानी का मुंह बंद करता है, सिर्फ उसका तो यही काम है। यह दवा यदि जगह नहीं छोड़ी तो उसको
रिलीज नहीं होने देगी, और यदि जगह छोड़ दी तो उसको रिलीज करा देगी और बच्चेदानी की सफाई कर देगी। यह भी इसकी अपनी एक क्वालिटी है। तो दोस्तों यह गोयल होम्यो फार्मा की दवा है, पूरे भारत में उपलब्ध है कि नहीं है ये मेरे को पता नहीं, लेकिन इसका कस्टमर केयर नंबर मैं आपको दूंगा 8191006007, और इनका ईमेल एड्रेस है info@homeovetpharma.com। 105 ml की ये दवा है, तो आप जहां से आपको उपलब्ध आसानी से ले सकते हैं। तो इस तरह यह 4 बीमारियों में काम आने वाली एक ही दवा और हार्मोन का बैलेंस करती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हम ऐसी ही पशुधन से संबंधित छोटी छोटी बातें, देसी नुस्खे और अंग्रेजी दवाएं भी अब तो एक आध बीच में आने लगी, लेकर आते रहते हैं। अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।